वेलकम बैक टू माय चैनल। और गाइस यहाँ बहुत तेज बारिश आ रही है, मैं आपको विंडो से दिखाती हूँ। अंदर आ रही है इसलिए मैंने लॉक कर दिया था। गाइस ये जो है ना मार्बल पूरा भीग गया था और आधे रूम में भी आ गई थी। गाइस अभी अंदर पानी आ रहा था, इसे बंद कर देते। और गाइस पूरी विंडो पे स्मोक जम चुकी है। और गाइस बेडरूम में थोड़ा थोड़ा गिल्ला गया था और वो रहा भाई, देख सकते हो भाई कितनी खतरनाक। देखो गाइस बहुत खतरनाक बारिश आ रही है, पूरी बालकनी गिल्ली हो गई है। और ये देखो, ओ भाई देखिए भाई बहुत तेज बारिश आ रही है, आप देख सकते हो गाइस। तो अंदर चलते, ठंडी लग रही है। मैं अंदर आ चुकी हूँ और बहुत ज़्यादा ठंडी लग रही है। हम वो उधर वाली बालकनी में रहते हैं, ये वाली जो मैं पीछे देख रहा हूँ उस बालकनी में। तो गाइस बहुत ठंडी लग रही थी। और आपके भी एरिया में अगर ऐसी बारिश आ रही है तो कमेंट में ज़रूर बताना। पाए।